पिजन कबूतर, ये है कबूतर। ये आसमान में ऊंचा उड़ता है। कबूतर को लोग शांति का प्रतीक भी मानते हैं। स्पैरो गौरैया, ये है गौरैया। छोटी और प्यारी चिड़िया होती है। ये घरों के आसपास चहकती है। आवल उल्लू, ये है उल्लू। ये रात में देख सकता है, दिन में यह सोता है। पैरट तोता, ये है तोता। ये हरा रंग का होता है। तोता इंसानों की बोली की नकल करता है। डक बत्तख, ये है बत्तख। ये पानी में तैरती है। इसके पैर झिल्लीदार होते हैं। स्वान हंस, ये है हंस। ये सफेद और सुंदर होता है। हंस पानी और जमीन दोनों पर चलता है। ईगल गरुड़, ये है गरुड़। ये बहुत ताकतवर पक्षी है। गरुड़ आसमान से शिकार पकड़ता है। फ्लेमिंगो राजहंस, ये है फ्लेमिंगो। इसके पैर लंबे और पतले होते हैं। ये पानी में खड़ा रहकर खाना खाता है। पीकॉक मोर, ये है मोर। ये भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। मोर बारिश में पंख फैलाकर नाचता है। डोव फाख्ता, ये है फाख्ता। ये कबूतर जैसा दिखता है। ये प्यार और शांति का प्रतीक है। टर्की टर्की, ये है टर्की। ये बड़ा पक्षी है। लोग इसे खेतों में पालते हैं। हैन मुर्गी, ये है मुर्गी। यह अंडे देती है। मुर्गी खेतों और घरों में पाली जाती है। कॉक मुर्गा, ये है मुर्गा। यह सुबह बांग देता है। मुर्गा रंग बिरंगा और सुंदर होता है। बैट चमगादड़, ये है चमगादड़। यह उड़ता है लेकिन पक्षी नहीं है। यह रात में उड़ता है और कीड़े खाता है। क्रेन सारस, ये है सारस। यह लंबा और सफेद पक्षी है। सारस पानी में खड़ा रहकर मछली पकड़ता है। तो बच्चों, आज आपने प्यारे प्यारे पक्षियों के बारे में सीखा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और नए नए मजेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।